लेबनान में सीरियल पेजर ब्लास्ट में से हड़कंप मचा हुआ है। सिलसिलेवार हुए इस धमाकों में अब तक 11 लोगों की मौत हो चुकी है, जबकि 4000 से ज्यादा लोग घायल हैं। न्यूज एजेंसी के अनुसार ये ब्लास्ट हिजबुल्लाह के लड़ाकों के पेजर्स में हुआ है। लेबनान पेजर अटैक में हिजबुल्लाह के सांसद की बेटी की भी मौत हो गई है। इसके साथ ही ईरान के राजदूत मुजीतबा अमोनी भी घायल हुए हैं। आपको बता दें कि लेबनानी स्वास्थ्य मंत्रालय ने नागरिकों से कहा है कि जिनके पास भी पेजर है वो इसे तुरंत फेंकें। और अब इस अटैक पर प्रतिक्रियाएं भी सामने आ रही हैं। लेबनान में पेजर अटैक को लेकर इजराइल की खुफिया एजेंसी ने भी प्रतिक्रिया दी है। In northern Israel, they have been removed from their cities as a result of the completely unprovoked attack of Hezbollah from Lebanon since the 8th of October. We are looking forward to a solution that will allow our population to go back to their settlements, to their cities,